अब वो शेर सिम्बा के दोस्त का शिकार करने वाला था। तभी सही मौके पर वहाँ पर सिम्बा एंट्री करता है और उस शेर को लपेट लेता है। दोनों आपस में लड़ रहे थे, उस शेर ने सिम्बा को नीचे दबा रखा था। तभी सिम्बा उसे नाला कह के पुकारता है। ये शेर ने भी सिम्बा का नाम लेती है। ये सिम्बा की बचपन की दोस्त नाला थी। ये एक दूसरे को देख कर बहुत ज्यादा खुश होते हैं और दोनों एक दूसरे को प्यार करते हैं। लेकिन तभी नाला कहती है कि तुम्हें मेरे साथ चलना होगा अपने घर, और उस बूढ़े शेर ने लकड़बगों के साथ तबाही मचा रखी है। लेकिन सिम्बा कहता है कि यही मेरा घर है और मैं इस जगह को छोड़कर नहीं जा सकता। सिम्बा डरपोक और बुजदिल हो चुका था। तभी नाला यहाँ से इसे छोड़कर चली जाती है और जंगल में सिम्बा को वही बंदर मिलता है। वो कहता है कि तुम खुद को पहचानो कि तुम कौन हो। बंदर सिम्बा को हौसला देता है और उसके पिता के बारे में बताता है, जिसे सुनकर सिम्बा के अंदर हौसला आ गया था। बंदर पानी में उसके चेहरे के अंदर उसके पिता का चेहरा दिखाता है। अब सिम्बा तैयार था अपने घर जाने के लिए। वो निकल पड़ता है अपनी मंजिल को पाने अपने दोस्त नाला के साथ। लेकिन तभी सिम्बा ने देखा कि उसकी भूमि पूरी तरह से नष्ट हो चुकी थी। वहाँ पर बहुत सारे जानवर मारे गए थे, लेकिन यहाँ पर सिम्बा अकेला नहीं था, बल्कि वो दोनों दोस्त भी इसके साथ थे। ये भी सिम्बा के साथ लड़ाई को अंजाम देने वाले थे।